डीजे ऑपरेटर और डीजे मालिक के साथ कोई बदसलूकी करे। हम आप लोगों के मनोरंजन के लिए ही आए हैं। तो मेरी पहचान बता देना। बाद में कोई पूछे कि वो डीजे वाला कौन था तो छाती ठोक के मेरा नाम बता देना। सुर झंकार साउंड बाराडोंगल से हमको प्यार से सुर झंकार साउंड है।